قرأتها بإذن الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. صدق الله العظيم. دوستو، بزرگو اور عزیزو، جس آیت کی میں نے تلاوت کی ہے اس کے متعلق شاہ ولی اللہ صاحب نے بھی لکھا ہے اور علامہ ابن قیم نے، یہ ذکر کی فضیلت میں اس سے بڑھ کر کے کوئی آیت نہیں. فاذکرونی اذکرکم، مجھ کو یاد کرو تو میں تم کو یاد کروں گا. حدیث میں آتا ہے کہ بندہ اگر اپنے دل میں مجھ کو یاد کرتا ہے چپکے تو میں اس کو چپکے یاد کرتا ہوں. حدیثیں کچھ سی حدیثیں ہیں، لیکن یہ حدیث ذرا سے کم بیان کی جا رہی ہیں، میں اس وجہ سے خاص طور سے بیٹھا ہوں. ہو جاتا ہے ذکر، لیکن ذکر کی کیا فضیلت ہے کوئی تصور نہیں کر سکتا. علامہ نے قیم نے لکھا، شاہ ولی اللہ نے بھی لکھا ہے کہ فاذکرونی اذکرکم سے بڑھ کر کے کسی کی فضیلت میں کوئی آیت حدیث نہیں. ظاہر بات ہے، مجھ کو یاد کرو، مجھ کو یاد کرو ذاکر بن جاؤ گے، اور اللہ یاد کرے گا تو مذکور بن جاؤ گے. یاد کرو گے ذاکر، ذکر کرنے والے، تم یاد کرو گے اللہ تم کو یاد کرے گا تو تم مذکور، یہ تم ذکر کیے جا رہے ہو اللہ سے. حدیث میں آتا ہے کہ بندہ اپنے دل میں یاد کرتا ہے چپکے یاد کرتا ہے تو میں اس کو چپکے یاد کرتا ہوں. اگر یہ حدیثیں زیادہ معلوم ہی نہیں ہے لوگوں کو، بندہ مجھ کو چپکے یاد کرتا ہے تو میں اس کو چپکے یاد کرتا ہوں، اور بندہ اگر مجمع میں مجھ کو یاد کرتا ہے تو میں بھی مجمع میں یاد کرتا ہوں، اور میرا مجمع ان کے مجمع سے بڑھا ہوا ہے. میں ذکر کرتا ہوں کس میں؟ ملائکہ میں، انبیاء میں. کتنی بڑی بات ہے یہ، فضیلت کی بات ہے کہ نہیں؟ کتنی بڑی ذکر کی فضیلت میں سے، کہ بندہ اگر خفیہ طور سے یاد کرتا ہے تو میں خفیہ طور سے یاد کرتا ہوں، اور بندہ اگر بالذہن یاد کرتا ہے تو میں اس کو بالذہن یاد کرتا ہوں، مجمع میں یاد کرتا ہے میں اس کو مجمع میں یاد کرتا ہوں. اور یہ بھی ہے، یہ میرا مجمع ان کے مجمع سے بڑھا ہوا ہے. میرا مجمع کیا؟ فرشتوں کا مجمع ہے. معلوم کون کون سے وہاں لوگ ہیں، ہم لوگ کیا معلوم، ہم خالی فرشتے ہی معلوم ہیں. انبیاء جو اٹھایا تھے وہ ہوں گے، کون کون مخلوق معلوم ہے تم کو کیا ہے؟ یہاں عالم کے مخلوق تو معلوم ہی نہیں ہے، وہاں کے عالم کیا جانو گے؟ یہ سب غیب کی باتیں ہیں، تو ایمان لے آؤ سب غیب. اس میں بھی بھائی کوتا ہے، ایمانی زوم بھی بڑھ رہا ہے. غیب کی باتوں میں جو ایمان ہونا چاہیے، یقین، اس میں کمی آ رہی ہے. آج جو طاعت میں کوتاہی ہے، یہ نہیں کہ صرف عملی کوتاہی ہے، یہ اعتقادی کوتاہی بھی ہے، خامی اعتقادی بھی ہو رہی ہے. غیب نماز سے کیا ہوگا، تلاوت سے کیا ہوگا؟ مسلمانوں کو اس ایمان پر لانا ہے. ایمان اگر مضبوط ہوگا سب اعمال آسان ہیں، اور نہیں تو کچھ نہیں، پھر پھر سر سر آئے گا. تو اللہ تعالیٰ فرمایا: فاذکرونی اذکرکم، اگر مجھ کو یاد کرو گے. کس میں؟ اگر تم مجھ کو یاد کرو گے، رخا میں ہے لفظ یہ، تو میں یاد کروں گا تم کو مصیبت میں. یاد کیا، کبھی دیکھا ہم نے اس حدیث کا مطلب؟ فاذکرونی، مجھ کو یاد کرو گے اگر آسانی میں، تو میں تم کو یاد کروں گا پریشانی میں. دیکھا، تمام مفسرین چورا لکھتے ہیں اس کو، لیکن کون دیکھتا ہے مدامین کو؟ جس راستے پہ چلنا نہیں ہے تو اس کو دیکھنا مرنا کیا، اللہ ماشاء اللہ سب کو لے کے آیا، امت خالی نہیں رہے گی. مجھ کو اگر مصیبت یاد کرو گے، مصیبت میں، رکھا میں، رکھا مانے وسعت میں، تو میں یاد کروں گا تم کو مصیبت میں.
हम लोग अगर थोड़ी सी वसरत हो जाती है, फराखी हो जाती है, तो सबसे पहले अल्लाह ही को भूल जाते हैं। वही अल्लाह जब मुसीबत में डाल देता है तब चीख बचमी हो जाते हैं। नहीं, अल्लाह ताला को हर वक्त याद रखो, मुसीबत में भी याद करो, रखा में भी याद। लिखा है बाद रातों में कि दो चीज़ें तो लाजिम कर लो, जब कोई मुसीबत आवे पढ़ो इन्ना लिल्लाह इन्ना इलैहि, कितने लोग पढ़ते हैं। जब कोई मुसीबत किसी किसी की दीनी या दुनियावी कोई मुसीबत हो, सात आठ है वो लिखा हो तुम देखा मैं कहाँ तो याद रखे। अगर तुम रखा में मुसीबत यानी परेशानी में आसानी में याद रखोगे तो अल्लाह ताला तुमको परेशानी में याद रखेगा, और अगर तुमने आसानी में भुलाया तो अल्लाह ताला तुमको मुसीबत में भुला देगा। है कि नहीं, हदीस से मौजूद है, बहर अल्फाज जो भी हो, इस बिना पर इन हदीसों को भी पेश नज़र रखना चाहिए। अल्लाह ताला ने वसा दिया है, फरागत दिया है, तो अल्लाह को याद रखो, उनके हुकूक की अदायगी का ख्याल रखो। बंदा बंदा होगा ही नहीं जब तक कि हुकूक अल्लाह को अदा करे। हुकूक अहमाद भी है, उसके साथ हुकूक अहमाद भी हैं, हुकूक अल्लाह के बाद हुकूक उसकी भी ज़रूरत है। हमारे भाई को क्या हालत है, क्या परेशानियाँ हैं, अगर उसके हुकूक माली हैं या ये, वो तो याद करना ही चाहिए। भाई का ये भी हक है कि अगर कोई मुसीबत में हो तो उसमें शरीक हो, परेशानी में हो तो परेशानी में शरीक हो। तो ये अल्लाह था फसकुरू नहीं है, मुझको याद करोगे अगर रकम है तो मैं याद करूँगा तुमको मुसीबत में। इस बिना पर अल्लाह के जिक्र का मामूल हमारे बुजुर्गों के हमेशा चला, बल्कि ज़्यादा से ज़्यादा जिक्र बतलाते थे, कम से कम 6,000 12,000 कितने लोग हैं पढ़ने वाले, यही बताइए। इधर मैंने लिखा हजरत को कि हजरत मैं 3,000 जिक्र करता हूँ, इसलिए रात बिगड़ गए, हालांकि मेरी इब्तदाई हिंदू से छुरा गई। कहा 3,000 कोई जिक्र है, 6,000 से तो शुरू होता है। मैं दामाद था, उनका डांट दिया बहुत, सबके सामने बयान करने कोई हर्ज नहीं क्योंकि मेरे लड़के बच्चे सब हैं इसमें। मैंने कहा 3,000 में इसमें रात, फरमाया कि 3,000 क्या है, ये तो इब्तदा, इससे तो इब्तदा में ही 6,000 से इब्तदा होती है। ये बात पहुँचाने की है कि नहीं, तमाम जवान सबके लिए है, सिर्फ खानकाह में मदरसे वाले में सबके लिए है। मेरे साहब अल्लाह फसकुरूनी अस्कुरकुम वशकुरूनी बड़ा तकफरू, मुझको याद करो मैं याद करूँगा। अगर तुम मुझको याद करोगे रखा में आसानी में, तो मैं तुमको याद करूँगा दुश्वारी में। इस बना पर मेरे दोस्तों जिक्र का ये जो मामूल है बहुत गनीमत है, इसको लो न समझिए। हाँ, इसको भी इसकी अहमियत के साथ हो, हमारे बुजुर्गों ने किया है रखा है। जिक्र में जहर हजरत मामूल गंगोई का मामूल था, मैं खुद बैठा हूँ कि हजरत शेख हदीस साहब के जिक्र में जहर बैठा हूँ मैं, वजीर बात उनके यहाँ जिक्र होता था तो मैं बैठा हूँ, वहाँ मुफ्ती महमूद साहब के बैठा हूँ जिक्र बिलजहर में। तो वहाँ मैं जब गया खानकाह में तो हर किसी में लोग होते हैं, मैंने कहा भाई जिक्र जहर बिलजहर होना चाहिए। तो कुछ लोगों को मैंने कहा नहीं भाई, मैं देख चुका हूँ अपने अकाबिर के यहाँ कि जिक्र बिलजहर पर वो लोग करते हैं। मैंने कहा क्यों क्या देखता मैं, होता ही नहीं, दुआर बात भी होता है, होता है थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा देखिए इतना ज़ोर से नहीं, ये भी कहना कि इतना ज़ोर से नहीं जैसे किया जाता है। अल्लाह गूंगा बहरा नहीं, उसके लिए इतदाल, ये दीन हमारा मुफरित नहीं इफरात नहीं है। चुनाचा खुद आता है, सहाबे कराम बहुत ज़ोर ज़ोर से पुकार रहे थे, फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि हमारा रब गूंगा बहरा नहीं है इफरात में, हर चीज़ में दीन हमारा मोतदिल है, इतदाल है, इफरात और तफरीज से खाली है, हर चीज़ में इतदाल है, नमाज रोजे में भी इतबाल, मामलात में भी इतबाल। यही तो है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दिन में वो थोड़ी सी तेजी थी कम कर दिया, ईसा अलैहिस्सलाम में नरमी थी उसको बढ़ा दिया है। नूर अनवार में इसको बाकायदे लिखा है कि न इफरात हमारे दिन में और न इफरात बाकी है, न तफरीत है, इल्म कामिल हुआ मोतदिल हो गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्म भी मोतदिल लाए, अमल भी मोतदिल लाए, ये नहीं कि ऐसा वदायफ हो कि जिसकी वजह से आदमी परेशान हो जाए, नहीं। इस बिना पर अपने दीन की खूबियों को भी पहचानना चाहिए
कि अल्लाह ताला ने हमको ऐसा दीन दिया है जो मोतदिल है, लेकिन उसका हक जो है मालूम करो, क्या हक है जिक्र का, क्या हक है नमाज का, क्या हक है, हुकूक क्या हैं अपने माँ बाप के, क्या हुकूक हैं भाइयों के, क्या हुकूक हैं, ये हुकूक ये चीज़ें भी ज़रूरी हैं क्योंकि हुकूकुल्लाह को अदा करना जैसे ज़रूरी, हुकूकुल इबाद में भी ज़रूरी है। माँ बाप के क्या हुकूक हैं, पड़ोसियों के क्या हुकूक हैं, इनकी भी खबरगिरी रहना ये भी दीन है। इस बिना पर मैंने ये बयान किया है थोड़ा सा मुख्तसर सा। ये जिक्र का जो मामूल है ये रहना चाहिए, हर जगह कुछ न कुछ रहना चाहिए ताकि बुजुर्गों से एक सिलसिला जो चला रहा है वो बाकी रहे। मैं खुद बैठा हूँ हज़रत शेख हदीस के जिक्र की मजलिस जो फरीबाजी है, मैं बैठा हूँ उसमें, मुफ्ती महमूद साहब के उसमें बैठा, सभी लोग उसमें बैठा हूँ करीब करीब। इस बिना पर उस चीज़ को मैं जारी कुछ न कुछ रखता हूँ। अल्लाह ताला मुझे भी तौफीक दे और आप जितने हज़ार सुनते हैं अल्लाह के जिक्र की जहाँ तो हो सके कोशिश करें। अल्लाह ताला इंशाअल्लाह इस जिक्र की बरकत से बहुत से मसाइब को दूर फरमाएंगे। बस करूनी अस्करकुम, मुझको याद करूँगा मैं तुमको याद करूँगा, मुझको याद करोगे परेशानी में, मुझको याद करोगे आसानी में, मैं तुमको याद करूँगा परेशानी में। हदीसें हैं कि नहीं, हदीसें मौजूद हैं। इबा पर अल्लाह को याद करना, दरूद शरीफ पढ़ना, कलमे तैयबा पढ़ना, इसका हर मामूल कहते हैं आलिम मुन इमाम शाफी पढ़ाते हैं लेकुल वाली आलिम विरजुन, हर आलिम के लिए एक विर्ज होना चाहिए। फीमा बैन हो बैन अल्लाह, इमाम शाफी ने फरमाया लेकुल आलिम विरजुन, हर आलिम के लिए विर्ज होना चाहिए। फीमा बैन हो बैन अल्लाह, एक विर्ज होना चाहिए। उलमा को भी ज़रूरत है कि जरा सा अवाम बने। मामला सब बहुत कहते थे कि भाई नमाज की दूसरी की सबके लिए ज़रूरी है लेकिन मौलवी लोगों के लिए ज़्यादा है, कि अगर आवाम से अगर कोई गलती हो रही है तो खैर, लेकिन उलमा जो पढ़े लिखे हैं, नूरिला पढ़ा, कुदूरी पढ़ा, सबका पढ़ा, पढ़ा जला पढ़ा और नमाज दुरुस्त नहीं, रुकू सुजूद तक ठीक नहीं है। इस बिना पर हमको आप हमारी जिम्मेदारी है कि हम खुद भी इन चीज़ों को दुरुस्त करें, आदाब की रियायत करें और जो शरीयत ने बतलाया है खुद उस पर से आगाह भी हों और खुद अपने या अय्युहल्लज़ीन आमनू कू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा, अपने को बचाओ अपने अहल अयाल को बचाओ, जिक्र का उनको अभी से आदि बनाओ, जिक्र का अभी से कुछ आदि बनाओ, इंशाअल्लाह उसकी बरकत से बहुत कुछ हासिल हो जाएगा। जब बच्चों को बैठाओ थोड़ा सा जिक्र में बैठा दो, बिलजहर नहीं बिस्तरी से ही बैठेंगे तो मामूल रहेगा, ताकि ये सिलसिला जो चल रहा है मशाय का वो भी सिलसिला जारी रहे। बहरहाल दीन के इल्म ज़रूरी है, अमल भी ज़रूरी है और सूफिया ने जो जिक्र वगैरह को चलाया बल्कि नबी साहब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चल रहा है, सहाबे कराम से चल रहा है, बुज़ुर्गान दीन से चल रहा है। इस बिना पर इन चीज़ों को एहतियात करते हुए इतदाल रखते हुए इन चीज़ों को हमको आपको जारी रखना है, ताकि ये चीज़ नसीहत मनसिया ना हो जाए, मालूम है कि जिक्र में कोई चीज़ है कि नहीं है। हाँ, उसके लिए इंतज़ाम इतदाल की ज़रूरत है, इफ़रात तफरीत से सिखाना चाहिए कि भाई अल्लाह को इस तरह कहो, जिक्र दरूद शरीफ की तरह पढ़ो, ये चीज़ें सिखाने की है, बच्चों को भी घरों में भी जारी करने की ज़रूरत है। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे, इंशाअल्लाह अगर हम जारी करेंगे बहुत सी आफात और बलिया से बच जाएंगे। जिस घर में अल्लाह का जिक्र होगा इंशाअल्लाह मुसीबत नहीं जाएगी। लिखा है कि जिस घर में तिलावत होती है उस घर में शयातीन नहीं दाखिल हो सकते। हमारे अगर बहुत फरमाते थे भाई देखो ये कह रहे हो तिलावत करो जिक्र करो, खुद तुम आते हो कि आसिम हमारे घर में है जिन्हें बहुत माशा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त किसी के कहते तुम आते हो जिक्र हमारे घर में आसिम है जिन्नात है क्यों नहीं तिलावत करते। हदीस सही है कि जिस घर में तिलावत होती है उसमें ये चीज़ें नहीं होती। आप खुद कीजिए अमल कीजिए, सिर्फ ये नहीं कि हम तावील लिख दें। हम तावील क्या लिखते हैं, कोई रबी फलक कोई रबी नास वगैरह लिखते हैं, तुम क्यों नहीं पढ़ते। ये मान साहब रसूलुल्लाह साहब खास मुस्लिम थे, तमाम लोगों ने माना था इन सब बातों पर। बस ईश्वर जहर ने यह बात आई कि जो यहाँ आया हूँ आपने कहा जो चाहो करो और जो चाहो कहो, जो चाहो करो बैठ गया और जो चाहो कहो कह रहा हूँ ठीक कहा ना।
इस बिना पर मुख्तसरन ये बात मैंने की है। हाँ, जो इतना बिजन है इसमें भी थोड़ी सी कमी होनी चाहिए। एक बात और अर्ज करूँ कि ये कालीन जो है इस बार अगर सफ़ेद फर्श बिछाने बहुत अच्छा है। मैंने मुफ्ती साहब से भी कहा, दरबार बड़े मुफ्ती साहब से भी कहा है कि हदर खुला रहता है, इसके अंदर भी खिड़की में पर्दा लगा देना चाहिए। और इस पर देखिए है कि नहीं बादशी, ये सजदे में सजदगाह की तरह निकाह, यहाँ सजदगाह में ये सब बना हुआ है, हैं तो सफ़ेद हमारे यहाँ है, पूछ लीजिए है कि नहीं, यह कालीन जो बिछा हुआ है सफ़ेद बिछा हुआ है। तो अमल कर लिया तब आपसे कह रहा हूँ कि हमारे यहाँ सफ़ेद खिड़की में है, खिड़की में पर्दा लगा हुआ है, नमाज को कम से कम डाल दिया है, क्योंकि नमाज में है कि सजदेगाह की तरफ निगाह होनी चाहिए। आप 2 किलोमीटर खुला है तो आदमी निगाह यहाँ रहेगी। मैंने मुफ्ती साहब सामने भी बात कही थी, मुफ्ती साहब मोहम्मद साहब के सामने। इस बिना पर अल्लाह ताला हम सब लोगों को सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी, कब इबादत तो सुन्नत के मुताबिक हो। हाँ, दिल इबादत किसके लिए है? खुशू व खुदू के लिए। अल्लाह का नाम अल्लाह एतकाद के साथ ही नहीं बल्कि खुशू व खुदू के साथ लोग, एतकाद तो है ही है अल्लाह, खुशू अल्लाह जिक्र पर ममाने मुस्तकिल बिदात में से लिखा है कि जिक्र में ऐसे सूरत इख्तियार की जाती है जो बिदात है। अल्लाह अल्लाह क्या है? अल्लाह पूरा को लाम को दाही करो, लाम को दाही करो, अल्लाह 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 दो है ना, लाम दो जगह कहा, दोनों लाम को कहा। इसके अंदर बरकत है, इसके अंदर खुजूद, मैंने खुद देखा है, तमाम उलमा मना भी करते हैं कि अल्लाह के नाम को बिगाड़ो नहीं बल्कि अल्लाह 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 ये कह कोई क्या मुश्किल है, अल्लाह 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 से कहने से क्या कर पाता। मैं देख रहा हूँ बाजी जिक्र पर आते हैं तो भी बिगाड़ के करते हैं, अच्छी चीज़ को बिगाड़ नहीं दिया क्या तुमको सवाब मिलेगा। इसमें अल्लाह का नाम अदब से लो, अल्लाह अल्लाह। इसमें यहाँ पर सब चीज़ें ज़रूरी बात है कि हम लोगों को बतलाया करें, समझे कि पूरा करना वजीफा है, इस वजीफे से क्या अल्लाह को क्या परवाह, फिर मेरे गोले मुखाने में तुम्हारी क्या परवाह। इस बिना पर अल्लाह ताला का नाम क्या ताज़ीम के साथ लो, जिक्र है अल्लाह का। अल्लाह आपका नाम अगर बिगाड़ दे कोई तो बुरा मालूम होगा नहीं, और अल्लाह के नाम को बिगाड़ रहे तुम, अल्लाह कहो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलाम वालेकुम। अब्राहिम इस पर भी खफा होते थे, सलाम वालेकुम तुम कहते हो, सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम कहते थे। वहाँ अब्राहिम साहब आना है उन्होंने इन बातों को खूब वो बयान करते थे, हमारे यहाँ जाते रहते थे बराबर। इस बिना पर इन चीज़ों पर बहुत जोर देते थे और बहुत ज़्यादा इस्लाह फरमाते थे, अजान के कलमात को दुरुस्त कराते थे। मुअज्जिन बहुत से भाग जाते थे हमारे यहाँ से, कहाँ गया भाई मन भाग गया। हरे कभी डांटते नहीं थे, बतलाते थे कि भाई अल्लाह उम्र ठीक से कहो तो पता नहीं चलता क्या कह रहे हो, हय्या अलसला क्या कहते हो। तो बहुत उम्र ने कहा कि भाग गया पकड़ा भी, हर एक मारा कभी डांटते नहीं थे, ये भी सुनिए कभी डांटते नहीं थे लेकिन बतलाते जरूर थे। 10 दफे हुआ और किसी डांट के नहीं बतलाते थे, भाई देखो अल्लाह का नाम तालीम के साथ लो, ये अच्छी बात है। हाँ, अल्लाह की तालीम नहीं हुई तो होगी किसकी तालीम? एक मामूली आदमी की, लीडर की या साहूकार की, उसकी तालीम हो, अल्लाह की तालीम। अल्लाह जल जलालो, अल्लाह अज़ इस्म हो, उसका नाम अजीज़ है, उसका जलाल बहुत अजीम है। इस बिना पर इन चीज़ों का इस्तेहज़ार होना चाहिए, इंशाअल्लाह लज़ीज़ उसके बरकत से हम मुस्तफ़ीद होंगे। अल्लाह ताला मुझे भी तौफीक दे, हम सब लोगों को तौफीक दे। वाखर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ठीक कर दिया ना, बहुत अच्छा, आप निकाह जो चाहो करो तो मैं हमें, और इस पर ज़रूरी कोई ज़्यादा खर्च नहीं होगा, ये सफ़ेद इस पर बिछाइए, मैला हो जाए उठाइए फिर इस पर बिछाइए, ये रहने दीजिए इसको, क्योंकि ऐसा गद्दा रहता है ना तो ऐसा मुसल्ली लोगों को अच्छा रहता है। मेरा पे गद्दा उस पर हमारे यहाँ ऐसे ही है, इसमें हम बता दिया, पूछिए है कि नहीं, है कि नहीं पूछिए है, ऐसा किसी बिछवा दिया है, हमने नहीं मंगवाया है बिछा दिया, तो उस पर हमने सफ़ेद मांगे बिछा दिया, सफ़ेद रहता अच्छा भी लगता है सफ़ेद सफ़ेद। बड़ा दुआ कीजिए अल्लाह ताला से कि जो बातें कही गई हैं अल्लाह ताला मुझे भी अमल की तौफीक दे, मेरे लोगों को, सारे आलम को, क्योंकि इसमें अल्लाह की तालीम है, नमाज की तालीम है, जिक्रुल्लाह की तालीम है। अल्लाह के जिक्र को ना बिगाड़ो, अल्लाह ताला के जिक्र है उसी के कोशिश करो कि उसी मखारिज के साथ और उसके वसूल के साथ उसको अदा करो, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसका ज़्यादा से ज़्यादा सवाब मरहमत फरमाएंगे। आपके यहाँ आने से बहुत खुशी हुई, माशाअल्लाह जो लोग जमा हैं
इससे भी खुशी हुई, और दिल से तवज्जो से सुन रहे हैं इससे भी खुशी हुई। इंशाअल्लाह अल्लाह के यहाँ इसका आज और सवाब मिलेगा, तो आप भी खुश होंगे, मैं भी खुश होगा। वाखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।